रुकिए रुकिए जनाब, और इस वीडियो को पूरा देखकर शेयर करके जरूर जाइए। ए अल्लाह, यहाँ जो हमारे भाइयों के घरों में अल्लाह जो नुकसान हुआ अल्लाह तू ही पूरा कर सकता है, किसी के देने से कभी पूरा नहीं होगा। ए अल्लाह, इन बहनों की भाइयों की मदद फरमा। यहाँ कभी भी रावी के सतलुज के ऐसी आफतों से अल्लाह इन घरों की बहनों की बच्चियों की हिफाजत फरमा। या अल्लाह तो इन बच्चियों को अल्लाह अपने फजल से स्वास्थ्य सेहत ईमान की दौलत से माला माल फरमा। हिदायतों के इनके गोदों में इनके औलादों में हिदायतों के चश्मो चिराग रोशन फरमा। या अल्लाह इनको बेहतरीन जजा बेहतरीन बदले अता फरमा। ये बहनें अल्लाह हमारी मोहब्बत हमारे मिलने जुलने आने की वजह से अल्लाह आंखों में आंसू ले आई रो पड़ी। अल्लाह तो इनको ईमान की दौलत से हिदायत की दौलत से औलाद की दौलत से खैर और बरकत की दौलत से अल्लाह इनको माला माल फरमा। सल्लल्लाहु अलैहि नबील करीम। ठीक है।